जोर से आप लोगों को प्रणाम। खांसी है तो बहुत मुश्किल बात है, नींद लगता ना भूख लगता, कल खांसने से पूरा फेफड़े बहुत दुखते, पेट दुखता। तो इससे करना क्या है, तो क्या करिए आपको 2-3 लवंग क्या करिए तो वे भून लिए, उसको भून के उसके वो चूसने से भी हमारा खांसी में आराम मिलता है। ज़्यादा ना खाइए, खाली सुबह से शाम तक के 4-5 खा सकते हैं, ज़्यादा ना खाइए। भुने से लवंग खाए से भी हमारा खांसी रुकता है। करके देखिए। प्रणाम।